हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, हम गए थे रांची और ये हमारा ट्रेन का सफ़र था जो कि बहुत ही बुरा था। जाते टाइम पूरे 24 घंटे लगे थे। आते टाइम तो हमको ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। आते टाइम हम पहले ही पहुंच गए थे, मतलब 19-20 घंटे में, लेकिन जाते टाइम पूरे 24 घंटे लगे थे हमको। तो इस तरह थोड़ा ट्रेन में टाइम पास चल रहा था हमारा। और फिर वहाँ जाके तो बहुत अच्छा लगा, लेकिन सफ़र बहुत जाते जाते टाइम का सफ़र बहुत ही बुरा था। और तो आप भी इंजॉय करिए हमारे इस सफ़र को। वहाँ का और हमारा कल्चर काफ़ी मिलता जुलता है। वहाँ की और हमारी भाषा काफ़ी मिलती जुलती है। और वहाँ पे जो काम वाम होते हैं, खेती बाड़ी, पशुपालन, ये सब सब हमारे जैसा ही होता है। ऐसा मतलब कि रहन सहन सब कुछ हमारे जैसा ही था और बहुत अच्छा लगा। वहाँ के लोग बहुत ही अच्छे होते हैं। वहाँ की मेहमान नवाज़ी भी बहुत ही अच्छी होती है। तो दोस्तों, आप भी इंजॉय करें हमारे वीडियो को। हाय बोल। और हम उतरने वाले हैं अब।
हाय बोलो। मैं तो वीडियो ना, ये है हमारा सामान, ठीक है। एक हफ्ते का लगेज और 2 दिन में निपटा के आएंगे। 2 दिन में निपटा के आने वाले हैं। और ये भी मेरा 2 दिन का वो भी जानता है तो मैं जानती हूँ। और वो है पापा, पापा उसी हूँ, पापा कहाँ है अभी?